सर आप लोगों ने कभी न कभी सुना ही होगा कि हवाई जहाज के टायरों पर नाइट्रोजन गैस भरी जाती है, लेकिन क्या आप लोगों को पता है हवाई जहाज पर हवा ना भरकर नाइट्रोजन गैस को ही क्यों भरा जाता है? अगर नहीं पता तो इस वीडियो के साथ अंत तक जुड़े रहिए, आपको कमाल का नॉलेज मिलने वाला है। हवाई जहाजों के टायरों में हवा इसलिए नहीं भरा जाता है क्योंकि हवा में कई प्रकार की गैस मौजूद होती है और उन्हीं गैस में से एक है ऑक्सीजन। और जो ऑक्सीजन होती है वो हाई टेम्परेचर पर हर किसी पदार्थ के साथ प्रतिक्रिया करती है, जिससे ऑक्सीजन हवाई जहाज के टायरों के साथ भी प्रतिक्रिया कर सकती है, जिस वजह से हवाई जहाज का टायर फटने का खतरा बना रहता है। लेकिन जो नाइट्रोजन गैस होती है वो ज्यादातर निष्क्रिय होती है, जिसका अर्थ है कि इसे रबर के साथ प्रतिक्रिया करने के लिए अधिक ऊर्जा की जरूरत पड़ती है, जिस वजह से रबर और नाइट्रोजन के बीच प्रतिक्रिया ना की बराबर हो जाती है। इसलिए हवाई जहाज के टायरों पर हवा ना भरकर नाइट्रोजन गैस को भरा जाता है। इस वीडियो से थोड़ी सी भी नॉलेज और कुछ नया सीखने को मिला हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर देना।